नमस्कार दोस्तों, लाइफ हाई एजुकेशन क्लास में आपका सबका स्वागत है। आज जो मैं कविता लेकर आया हूँ रसीम रथी का पंचम सर्ग है, जो राष्ट्र कवि रामधारी शरण दिनकर द्वारा लिखा गया है। चलो शुरुआत करते हैं कविता। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लगन धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियत की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अत भारी। कल जैसे ही पहली मरीच फूटेगी, रण में सड़ पर चढ़ महामृत छूटेगी। संहार मचेगा तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज दीर्घ वंचित हो जाएगा। जन जन सौ जनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई भाई के प्राण हारेंगे, नर ही नर के शोषित में स्नान करेंगे। शुद्ध बुद्ध खो बैठी हुई समर चिंतन में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम, नहीं क्या यह संयोग हटेगा, सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे हो दो और लड़ाई। सत्य ही कर अनुजों के प्राण हरेगा, अथा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका उड़ फटूंगी मैं ही, दो में जिसका उड़ फटूंगी मैं ही। जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कड़ या पार्थ कड़ को मारे, बरसेंगे किस पर मुझे छोड़ अंगारे। भगवान सुनेगा कथा कौन, भगवान सुनेगा कथा कौन यह मेरी। समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम, निरावृत किए बिना बीड़ा को है कौन हारेगा जो मेरी पीड़ा को। गंधारी महिमामयी भीष्म गुणजन हैं, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन हैं। तब भी उनसे यद कहूँ करेंगे क्या ओए, मेरी मर मेरे हाथ धरेंगे क्या ओए। यद कहूँ युधिष्ठिर से या मलिन कहानी, गलकर रह जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलूँ कर से ही मिल बात करूँ मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूँ मैं। लेकिन कैसे उसके समझ जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो बस तो आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समृग जीवन है। क्या समाधान होगा दुष्कृत के कर्म का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूँगी पुत्र गोद में आ तू, इस पसाड़ी जननी का हृदय जुड़ा है तू। चिंताकुल उलझी हुई व्यथा में मन से, बाहर आई कुंती कड़ विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबरा कर, सित केसी समर सब भरममयी चली संकुचा कर। उड़ती वितरक धागे पर चंग सरीखी, सुधियों की सहती चोट पड़ार पर तीखी। आशा अभिलाषा भरी डरी तिरमराई, कुंती जो जानवी तीर पर आई। दिनमण पश्चिम की ओर क्षितिज के ऊपर, थे घट उड़ेलते खड़े कनक के भू पर। ललिमा बहा अंग जग को नहलाते थे, खुद भी लज्जा से लाल हुए जाते थे। राधे साज पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में युग बहु उठाए। तन में रवि का अपरितम तेज जागता था, दीपित ललाट अपराग सदृश लगता था। मानो युग स्वर्णिम शिखर मूल में आकर, हो बैठा गया सचमुच ही सिमट विभाकर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता को ले, हो खड़ा तीर पर गरुड़ पंख निज खोले। यह दो अर्चिया विशाल पुनित अनल की, हो सजा रही है आरती विवाह मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मैनाक शैल हो खड़ा बाहु फैलाकर। सुत की शोभा को देख मोद में फूली, कुंती क्षण भर को व्यथा वेदना भूली। भरकर ममता पय से निष्पलक नयन को, बड़ी खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को। आहट पाकर जब ध्यान करने खोला, कुंती को सम्मुख देख विनत हो बोला। पद पर अनंतर का भक्ति भाव धरता हूँ, राधा का सुत मैं देव नमन करता हूँ। है आप कौन, किस लिए यहाँ आई हैं, मेरे निमित्त आदेश कौन लाई हैं। या कुरुक्षेत्र की भूमि है, युद्ध का स्थल है। अर्मित हुआ चाहता विवाह मंडल है। सूना अवघट या घाट महाभयकारी, उस पर भी परव्या आप अकेली नारी। है कौन देव कहिए क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेंट चरणों पर आन धरूं मैं। सुन गिरा गोड़ कुंती का धीरज छूटा, भीतर का कलेश अपार अश्रु बन फूटा। विगलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर वेद मत मुझे
निदारुर सर से। राधा का सुत तू नहीं तनय मेरा है, जो धर्मराज का है वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया है, तू उसी तरह था प्रथम कुछ में आया था। तुझे धन्य थी हुई गोद यह मेरी, मैं ही अभागनी प्रथा जनन हूँ तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने आज समय पाया था। अतयो हाय आप बे दूध मुहे तनय से, भागना पड़ा मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती सचमुच योस्ता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा ना पा सकती थी पतिता निज सुख को। उस पर भी उस पर भी बाल आबोध काल बचपन का, सूझा ना शोध मुझको कुछ और पतन का। मंजूषा में घर तुझे वज्र कर मन को, धारा में आई छोड़ हृदय के धन को। संयोग सूत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक न मुझे कसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मान कर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूँ, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूँ। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय घिरेगा, उसमें ना पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू, उसमें ना पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू। मत उन्हें मार या उनके हाथ मर तू, मेरे सुत को ही मारे हो क्रुद्ध परस्पर ही परिशोध उतारे। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और न मुझसे मुक रहा जाएगा। जो छिपकर थी अब तक क्रोधती मन को, बतला दूं यह वह व्यथा समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ कभी जिस भय से, फिर कभी न हेरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी, डर चुकी बहुत अब और न अधिक डरूंगी। थी चाह पंख मन का प्रचलित कर लूं, मरने के पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रण के मिस से आया है, अवसर मैंने भी क्या अद्भुत पाया है। बाजी तो मैं थी हार चुकी कब को ही, लेकिन बीरंच निकला कितनी निर्मोही। तुझ तक ना आज तक दिया कभी भी आने, यह गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्यथा ना तू कुछ मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ वत्स गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। जा भूल देश के जहर क्रोध के विष को, रे कर समर में अब मारेगा किसको। 5 पांडव हैं अनुज, बड़ा तू ही है, अग्रज बना रक्षा हेतु खड़ा तू ही है। नेता बनकर में सुत समर का ले तू, अनुजों पर छत्र विशाल बाहु का दे तू। संग्राम जीत कर परात विजय अति भारी, जय मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी भी छल का है आयोजन, रे पुत्र सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास ना हो तो शपथ कौन मैं खाऊं, किसको प्रमाण के लिए यहाँ बुलाऊं। वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में, देवता देवते जो कनकाभाव वसन में, जिनके प्रताप ही किरण अजय अद्भुत हैं। तू उन्हीं अंशधर का प्रकाशमय सुत है। रुख प्रथा पोछने लगी अस्त्र अंचल से, इतने में आई गिरा गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जानो, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। यह कहा दिनेश चट उतर गए अंबर से, हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती का भार भयानक पाकर, वे चले गए दायित्व छोड़कर घबराकर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके, कुंती के पद की धूल शीश पर धर के, राघे बोलने लगा बड़े ही दुख से। तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से, क्या तुम्हें कर से काम सूत है वह तो। माता के तन का मल अपूत है वह तो, तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो। अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ, सारथी पुत्र हूँ मनुज बड़ा छोटा हूँ। ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में क्या धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मत छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। हूँ खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्रारों पर मैं दुर्भार बना था।
सह विविध यातना मनुष्य जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। माँ सहज स्नेह से ही प्रेरित अकुलाकर पपय पान कराती उर से उसे लगाकर, मुख चूम जन्म की क्लांत हरण करती हैं, दीर्घ से निहार अंग में अमृत भरती हैं। पर मुझे अंक में उठा न ले पाई तुम, पय का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में तुम लौट गई इज्जत के बड़े महल में। मैं बचा अगर तो अपने आर्य बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कवल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका है, शेष दो क्षण है, आखिर दांव पर लगा हुआ है जीवन, तब प्यार बाध करके अंचल के पट में आई हो नित खोजती हुई मरघट में। अपना खोया हुआ संसार ना तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार तुम ना पाओगी। छीनने सोवत उसका तो तुम आई हो, पर कभी बात या भी मन में लाई हो। उसका सेवा तुमको सुकृत प्यारी है, तुम ठकुरानी हो वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काट कर फेंका है, उसने अनाथ को हृदय लगाकर सेका है। उमड़ी न स्नेह की उज्जवल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। तुमने जानकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कहकर उसके बदले तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, जो मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी यह बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या असमय मेरा जन्म न शील विहित था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञात शील कुलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ अवरदानी, आया बनकर कंगाल हर कहाया का दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जात के भय से, समन तोड़ के भागी दूध मोए तने से। मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा बन कठिन कूड़ निर्मोही। क्या कहूँ देव मैं तो ठारा आना चाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित निभाया। था कौन लोभ थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद या छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले या यश बढ़े बधुमंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुस्सा अग जन्मा नहीं मलिन प्रतापी। सो धन्य हुई तुम देव सभी कुछ पाकर, कुछ भी न गवाया तुमने मुझे गंवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लेखा होगा, कुछ कृत उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सद जात पुत्र का बहाना है, माँ का हो बर्ज कठोर दृश्य वह सहना है। फिर उसका होना मगन अनेक सुखों में, जातक असंग का चलना है अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छिपाकर, नर व्यर्था तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा ना कोई विवर शेष जमीन जीवन में, हम भलीभांत रक्षित हैं पटावरण में। पर हंसते कहीं आदृश्य जगत के स्वामी, देखो सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियत कहीं धरती है, सब कुछ आदृश्य तटपट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कलिमा लगी हो उसमें कोई मल हो, तो रह जाता है क्या मूल हमारी जय का। जग में संचित कलुषित समृद्ध समुदय का। पर हाय ना तुमने भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा ना दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर
सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको, क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समकक्ष निर्भय होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई मैं अनब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, या जात अच्युत कर मुझे भेज दो वन में। पर मैं ना पराड़ की इस मड़ को छोड़ूंगी, मातृ धर्म से ना मुख न कभी मोड़ूंगी। या बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचा जग होकर कुंपी दंड क्या देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी गलान वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपुत अनल में घुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन में से। पर सह विपद की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती, था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख राह कर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरुतल में। लूटती जगत में देव कीर्त तुम भारी, सत्य ही कहाती सती सुचड़ता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन को समेट कर मन में ही नहीं चुराए। पाता ना वस्तु क्या कर पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती सुच गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका है व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका है कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहाँ जाऊंगा। छीना था जो सौभाग्य निदारुर होकर, देने आई हो उसे आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका है पूर्ण गरल है, लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला ना गूढ़ जो भेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथेपन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भागहीन को जैसे, रहने दो त्यक्त विसरण आज भी वैसे। है वृथा यत्न हे देव मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दी बिता आयु सारी कुलहीन कहाकर, क्या पाऊँगा अब उसे आज अपनाकर। यद्यप जीवन की कथा कलकमयी है मेरे समीप, लेकिन यह वह नहीं है जो कुछ तुमने है कहा बड़े ही दुख से। सुन उसे चुका हूँ मैं केसों के मुख से, जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमर आया है। अब तक ना स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ कि नीत या क्या है, आज समय में जन्मी हुई प्रीत या क्या है। जोड़ने नहीं बिछोड़े वियुक्त कुलजन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर जब हुआ उपस्थित रण है, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में ना तुम मुझको भरने आई हो, कुरपत को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा स्नेह की बेगमयी या धारा है, तट को मरोड़ कर झकझोर तोड़ कर कारा है। भुज बड़ा खींचने मुझे न क्यों आई थी, पहले क्यों या वरदान नहीं लाई थी। केसों पर चिंता डाल अभय हो रहना, इस पार्थ भागशाली का भी क्या कहना। ले गए मांग कर जनक कवच कुंडल को, जननी कुंठित करने आई रिपु बल को। लेकिन यह होगा नहीं देव तुम जाओ, जैसे भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। दे छोड़ भले ही कभी कृष्ण अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरपत का मेरे रोम रोम पर रिरी है, आसान न होना उससे कभी उरिर है। छल किया अगर तो क्या जग में यश लूँगा, पराड़ ही नहीं तो उसे और क्या दूंगा। हो चुका धर्म के ऊपर निछावर हूँ, मैं चढ़ा हुआ नैवेद्य देवता पर हूँ। अर्पित परसून के लिए ना यो ललचाऊँगा, पूजा की वेदी पर मत हाथ बढ़ाऊँगा। राधे मौन हो रहा है व्यथा निज कह के, आँखों से झरने लगे अश्रु बह बह के। कुंती के मुख में वृथा जीभ हिलती थी, कहने को कोई बात नहीं मिलती थी। अंबर पर मोती गुथे चिकुर फैलाकर, अंजन उड़ेल सारे जग को नहलाकर। साड़ी में टाके हुए अनंत सितारे थी, घूम रही थी तिम्रांचल निशा पसारे। थी दिशा असदब नीरो समस्त अंग जग
अग जग था, कुंजों में अब बोलता था ना कोई खग था। झिल्ली अपनाकर स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब तक मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे थे खड़े, सिलावत मुख भाग के मारे। था सिसक रहा राधे सोच या मन में, क्यों उबल पड़ा असमय विष कुंटिल वचन में। क्या कहे और या सोच नहीं पाती थी, कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिर समेट निज मन को कहा पृथा ने, आई ना वेद पर का मैं फूल उठाने। पर के परसून को नहीं पर धन को, थी खोज रही मैं अपने ही तन को। पर समझ गई यह मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी डाली पर कुसुम न आन मिले खिलेगा। तब जाती हूँ क्या और सकूंगी कर मैं, दूंगी आगे क्या भला और उत्तर मैं। जो किया दोष जीवन भर दारुण रहकर, मेटूंगी क्षण में उसे बात क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापिनी हूँ मैं, मानवीय रूप में विकट सापनी हूँ मैं। मुझ सी प्रचंड अधमयी कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुझसे, मेरा मन पाता वही रहा मुझसे। यश और जगत को तो छलती आई हूँ, पर सदा हृदय तल में जलती आई हूँ। अब भी मन पर खिंची अग्नि की रेखा, त्यागते समय मैंने तुझको जब देखा। पेट का बीच में डाल रही थी तुझको, टूक टूक तू कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकुर टुकुर कातर अवलोकन तेरा, वह शिला मूर्ति सर्पणी सदृश मन मेरा। ये दोनों ही सालते रहे मुझको, रे कर सुनाऊं व्यथा कहाँ तक तुझको। लज्जित होकर तू वृथावश रोता है, निर्दोष सत्य का कब कोमल होता है। धिक्कार नहीं तो मैं क्या और सुनूंगी, काटे बोए थे कैसे कुसुम चुनूंगी। धिक्कार गलान कुत्सा पछतावे को ही लेकर तो बीता है जीवन निर्मोही। थे अमित बार अरमान हृदय में जागे, क्षण तू धर तू दू उघार अंतर में तेरे आगे। पर कदम उठा पाई ना गलान में भरकर, सामने ना हो पाई कुत्सा से डरकर। लेकिन जब कुरकुल पर विनाश छाया है, आखिरी घड़ी ले परले निकट आया है। तब किसी तरह हिम्मत समेटकर सारी आई मैं तेरे पास भाग की मारी। सोचा कि आज भी अगर चूक जाऊंगी, भीषण अनर्थ फिर रोक नहीं पाऊंगी। इसलिए शक्तियाँ मन की सभी सजोकर, सब कुछ सहने के लिए सम्मुत होकर आई थी मैं गोपन रहस्य बतलाने। सोदर वध के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया बेटा किस माँ का तू है, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू, जो जा भूल देश अथवा अनजो से लड़ तू। कढ़ गई कलक जो कसक रही थी मग में, हाँ एक ललक रह गई है छिन्न जीवन में। थे मिले लाल छा पर वाम विधाता, रह गई सदा पाँच ही सुतों की ही माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल की लाई थी। था एक भरोसा यही कि तू दानी है, अपनी अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वश में तेरी यह कीर्ति निराली, लौटता ना कोई कभी द्वार से खाली। पर मैं अभागिनी ही अंचल फैलाकर, जा रही हूँ रिक्त बेटे से भीख न पाकर। फिर भी तू जीता रहे ना अपयश जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब आ क्षण भर मैं तुझे अंक में भर लूँ, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूँ। ममता जमकर हो गई शिला जो मन में, जो क्षीर फूट कर सूख गया था तन में। वह लहर रहा फिर उर में आज उमर कर, वह बह रहा है हृदय के कूल किनारे भर कर। कुरकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन असहाय गलान की मारी। सिर उठा आज पराड़ों में झाँक रही हूँ, तुझ पर ममता के चुम्बन आक रही हूँ। इस आत्मदाह पीड़ता विषयन कली को मुझ में भुज खोले हुए दग्ध रमणी को। छाती से सुत को लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। माँ ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंठ कित पुलक कड़ की काया। सजीवनी सी छू गई जीवन चीज कुछ तन में, वह चला स्निग्ध परसवन कहीं से मन में। पहली वर्षा में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुछ काल कर भी वैसे। फिर कंठ छोड़ बोला चरणों पर आकर, मैं धन्य हुआ बिछड़ी गोदी को पाकर। अर्जुन से लड़ना छोड़ कीर्ति क्या लूँगा, क्या
क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा, मेरा चरित्र फिर कौन समझ पाएगा, सारा जीवन ही उलट पलट जाएगा। तुम दान दान रट रही हो, किंतु क्या माता पुत्र ही रहेगा सदा जगत में दाता। दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेगी, पर क्या माता भी उसे नहीं कुछ देगी। मैं 1 कड़ अतयो मांग लेता हूँ, बदले में तुमको 4 कड़ देता हूँ। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातन प्रण को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ हर्षित हृदय सोचकर वह मन में, पालूंगा जो कुछ कहा उसे मैं रण में। कुंती बोली रे हठी, दिया क्या तूने निज को लेकर ले, नहीं लिया क्या तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया वाम का पर वाम ही विधाता। पाकर ना एक और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। कहा उठा कर 6 और 4 को भूलो, माता यह निश्चय मान मुद में फूलो। जीते जो भी यह समर झेल दुख भारी, लेकिन होगी माँ अंतिम विजय तुम्हारी। रण में कट मरकर जो भी हान सहेंगे, 5 की ही 5 पांडव किंतु रहेंगे। कुरपत न जीत कर निकला अगर समर से, यह मिली वीरगत मुझे पार्थ के कर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रिनी 5 पुत्रों की बनी रहोगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन ने रण जीता। मैं एक खेल फिर जग को दिखलाऊंगा, जय छोड़कर तुम्हारे पास चला आऊँगा। जग में जो भी निर्दलित प्रताड़ित जन हैं, जो भी निहीन हैं, निंदित हैं, निर्धन हैं, यह कर उन्हीं का सखा बंधु साहचर है। विद्ध के विरुद्ध ही उसका रहा समर है। सच है कि पांडवों को ना राज का सुख है, पर केशव जिनके साथ हैं उन्हें क्या दुख है। उनसे बढ़कर मैं क्या उपकार करूँगा, है कौन त्रास केवल मैं जिसे हरूँगा। हाँ, अगर पांडवों की ना चली इस रण में, ओए हुए हतप्रभ किसी तरह जीवन में, राधे ने कुरपत का साहचेता होगा, वह पिना निसरो दर्दों का नेता होगा। है अभी उदय का लगन, दृश्य सुंदर है, सब ओर पांडु पुत्रों की कीर्ति प्रखर है। अनुकूल ज्योति की घड़ी ना मेरी होगी, मैं आऊँगा अब जब रात अंधेरी होगी। यश मान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को, आऊँगा कुल को अभय दान देने को। परिभव पर्दा भरम भय हरने आऊँगा, दुख में अनुजों को भुज भरने आऊँगा। भीषण विपत्ति में उन्हें जनन अपना कर, बांटने दुख आऊँगा। हृदय लगाकर तम में नवीन आभा भरने आऊँगा, किस्मत को फिर ताज़ा करने आऊँगा। पर नहीं कृष्ण के कर की छा जहाँ है, रचका स्वयं अच्युत की बाह जहाँ है। उस भाग्यवान का भाग छाड़ क्यों होगा, सामने किसी दिन अंधकार क्यों होगा। मैं देख रहा हूँ कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मनुजों पर महामरण को। शोषित से सारी मही किलिन लथपथ है, जा रहा है किंतु निर्बाध पात का रथ है काट रहे हैं हर आप तिमिर की कारा। अर्जुन के हित बह रही है उलट कर धारा। सत्य पास व्यर्थ रिप का दल फैलाता है, वह जाल तोड़ हर बार निकल जाता है। मैं देख रहा हूँ जनन की कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी मन तनिक ना घबराता है, उत्साह और दुगना बढ़ता जाता है। बज चुका है काल का पटा, भयानक क्षण है, दे रहा है निमंत्रण सबको महामरण है। छाती के पूरे पुरुष परलय झेलेंगे, झज्झा की उलझी लटे खींच खेलेंगे। कुछ भी ना बचेगा शेष अंत में जाकर, विजयी होगा संतुष्ट तत्व क्या पाकर। कौरव विलीन जिस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न रह पाएंगे। है एक पंथ कोई जीते या हारे, खुद मरे या कि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना ही होगा, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। निसंसार द्रोह की क्रिया व्यर्थ या रण है, खोखला हमारा वो पार्थ का परण है। फिर भी जाने किस लिए न हम रुकते हैं, चाहता है जिधर को काल उधर झुकते हैं। जीवन सरता की बड़ी अनोखी गत है, कुछ समझ नहीं पाती मानो की मत है। बाती प्रजंटा से सबको अपनाकर, सासा खो जाती है महासिंधु को पाकर। फिर लहर धार बुदबुद की नहीं निशानी, सबकी रह जाती है केवल यह कहानी एक कहानी। सब मिल हो जाते हैं विलय एक ही जल में, मूर्तियाँ पिघल मिल जाती हैं धातु तरल में।
सो इसी पुण्य भू कुरुक्षेत्र में कल से लहरें हो एकाकर मिलेंगी जल से, मूर्तियाँ खूब आपस में टकराएंगी, तारल बीच बीच फिर गलकर खो जाएंगी। आपस में हो हम खरे या कि हो खोटे, पर काल बलि के लिए सभी हैं छोटे। छोटे होकर कल से सब साथ मरेंगे, शत्रुता न जाने कहाँ समेट धरेंगे। लेकिन चिंता या बिरथा बात जाने दो, जैसा भी हो कल का प्रभात आने दो। दिखती किसी भी तरफ ना उजियाली है, सत्य ही आज की रात बड़ी काली है। चंद्रमा सूर्य तम में जब छिप जाते हैं, किरणों के अनवेशों जब अकुलाते हैं, तब धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी जरा मरघट में फैलता है। हो रहा मौन राधे चरण को छूकर, दो बिंदु अश्रु के गिरे दीर्घों से चूकर। बेटे का मस्तक सूख बड़े ही दुख से, कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से। यहीं पर 5वां सर्ग समाप्त होता है और जो अगला सर्ग होगा फिर शुरुआत करें 6ठम सर्ग। नमस्कार।